إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستكفيه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هوى وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقال تعالى والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا رسمه أو كما قال عليه السلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه السلام بأبي وأمي ناطق في لفظه ثمن تباع به القلوب وتشترى ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمدي يا لائمي كف الملام عن الذي أزناه طول سقامه وشقائه عذل العواذل حول قلب التائه وهوى الأحبة منه في سودائه وبمهجتي يا عاذل الملك الذي أصحت عاذل منك في إرزائه إن كان قد ملك القلوب فإنه ملك الزمان بأرزه وسمائه أحبه وأحب فيه ملامة أحبه وأحب فيه ملامة إن الملامة فيه من آدائه مزت الدهور وما أتينا بمثله مزت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں انہی ماضی کی راہوں پہ پلٹ جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا اٹھو مایوسیوں کی زندگی سے موت بہتر ہے اٹھو مایوسیوں کی زندگی سے
मौत बेहतर है, अमी मरकर हयाती जाविदा पाने का वक्त आया। सुनो वो रोज़े अतहर से एक आवाज आती है, सुनो वो रोज़े अतहर से क्या आवाज आती है, सुनो सुनो वो रोज़े अतहर से एक आवाज आती है, मुसलमानों मेरी हुरमत पे कट जाने का वक्त आया। इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم। انتهائي قابل احترام علماء کرام हज़रत मौलाना मोहम्मद अब्दुल्ला साहिब, हज़रत मौलाना हबीबुल्ला रशीदी साहिब, राना अब्दुल क़य्यूम साहिब, जनाब मौलाना जमाल अब्दुल नासिर साहिब, मौलाना रमज़ान तोनसवी साहिब, मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहिब, बरादरम जनाब नवीद इकबाल काहिलू और छोटे भाई जनाब महर जफर इकबाल साहिब, और इंतहाई काबिल एहतराम मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं शुक्रगुजार हूँ हजरत मौलाना हबीबुल्ला रशीदी साहब का। एक शुक्रिया तो इसका कि आपसे एक इज्तिमाई मुलाकात का मौका फराहम किया, और इससे भी बड़ा शुक्रिया ये कि उन्होंने आज पंजाब के रिवाज के खिलाफ मुझे पहले मौका दिया। मेहमान खुसूसी का माना यह होता है कि वो उस तारीख में तकरीर नहीं करेगा, उसको मौका मिलता है 12 बजे के बाद, और मुझे भी 12 बजे के बाद मौका मिलना था। मैंने रशीदी साहब की मिन्नत की है कि मुझे डेरा गाजी खान जाना है, और मौलाना जमाल अब्दुल नासिर साहब मुझे लेने के लिए आए हैं। इनका प्रोग्राम नहीं है वहां, प्रोग्राम तो किसी और का है, लेकिन उन्होंने अपनी मोहब्बत का इजहार किया है। अगर मुझे पहले मौका दे दिया जाए, मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मेरी बात कबूल की है, और ऐसे हालत के अंदर मैं अपने मजमे से बात कर रहा हूं कि इसमें भी कोई नहीं सो रहा। इंतहाई काबिल एहतराम साहब, हम इज्तिमा करें सालाना, खानकाह में जमा हो जाए, मदरसे में जमा हो, मस्जिद में जमा हो जाए, हम तबलीगी जमात में हो, हम किसी दीनी तंजीम में हो, हमें हालात का जायजा करना होगा और हालात पर नजर रखनी होगी। हम हालात से आंखें न चुरा सकते हैं, न आंखों को छुपा सकते हैं। जो कुछ हो रहा है उस पर तबसरा होगा, हो सकता है उसकी वजह से कोई मर्दान हक आगा जमा हो जाएं और हमारे मसाइल हल हो जाएं। कोई आदमी भी हमारे बारे में यह ख्याल न करे कि हम पाकिस्तान मुखालिफ गुफ्तगू करते। पाकिस्तान को हम अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत समझते हैं, इसके एक एक चप्पे की हिफाजत की हम यकीन दहानी कराते हैं, हम इसके आईन का हल्फ उठाते हैं, न चाहते हुए भी जमहूरियत का हिस्सा बनते हैं। लेकिन पाकिस्तान के एहतराम के साथ साथ हुक्मरानों से शिकायत तो हो सकती है।
अगर हम हुक्मरानों से शिकायत करें तो कोई आदमी ये ना समझे कि हम मुल्क के गद्दार हो गए हैं, हम वो मुहिब वतन है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तजवीज, हमारी राय वो हुब्बुल वतनी की तजवीज होती है। अगर आज हमारी राय यह है कि मुजाकरात किए जाए, ऑपरेशन न किया जाए, तो उसकी भी वजह है कि पाकिस्तान के चारों तरफ हमारे मुखालिफ बैठे हुए हैं। इंडिया हमारा मुखालिफ है, अफगानिस्तान हमारा मुखालिफ है, वहां नेटो है, और ईरान अभी हमारा मुखालिफ हो गया है। ले दे के एक चाइना वाले हमारे हक में और उनका बॉर्डर बहुत थोड़ा है, फिर दुश्मन की नजर यह है कि वो पाकिस्तान के एटम बम को चुराए, यहां से उठाए, उसको बहुत खतरा है कि जब सलीबी जंगों का अगला मरहला होगा तो हो सकता है पाकिस्तान का एटम बम इस्लामी एटम बम है और वो ईसाइयों यहूदियों के खिलाफ इस्तेमाल हो जाए। जब तक पाकिस्तान की फौज मजबूत होगी, एटम बम पर कोई हाथ नहीं डाल सकेगा। वो एटम बम पर हाथ डालने के लिए पहले पाक फौज को कमजोर करना चाहते हैं, और इस तरह कमजोर करते हैं कि उन्हें लड़ाना चाहते हैं, अपने हम वतनों से लड़ाना चाहते हैं, ऑपरेशन की बात करना चाहते हैं। ये मम्मी डैडी वाले, ये लिबरल लोग, ये सेकुलर लोग, ये बर्गर फैमिली वाले, ये बेहयाई पर खुश होने वाले, जिनके बारे में जमशेद दस्ती ने कह दिया है कि आपके नुमाइंदे वहां जाकर क्या करते हैं, ये जो राय देते हैं वो हुब्बुल वतनी उनकी मशकूक है, हमारी हुब्बुल वतनी गैर मशकूक है। हमने इंशाअल्लाह अपनी ईमान की भी हिफाजत करनी है और मिलकर बोलिए पाकिस्तान की भी हिफाजत करनी है। इन तमाम बातों के बावजूद हमारी एक राय तो होती है, हम तालिबान को भी समझाते हैं कि आप बंदूक रखो, हमारे अकाबिर ने बंदूक रखने का कहा था, अब नहीं 1857 के अंदर कहा था, और दारुल्लूम देवबल बंदूक रखने का मुतबादिल इंतजाम है। हमारा बहुत ज्यादा खून बह गया था आजादी की जंग में, उसके बाद सोचा गया कि हम कोई और रास्ता, पुरामन रास्ता इख्तियार करें, और उसी पुरामन रास्ते के नतीजे में शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह की जदोजहद के नतीजे में पाकिस्तान बना है। कोई गलफहमी में न रहे, किसी का अगर यह ख्याल होगा कि पाकिस्तान एक कागज पर बन गया, पाकिस्तान पुरकार से बन गया, पाकिस्तान पेंसिल से बन गया, ऐसा नहीं है। इसको बहुत बड़ी कुर्बानी दी गई है। मैं नहीं कहता, एक अंग्रेज तारीखदान कहता है कि देवबंद के उलमा मुल्क की आजादी के लिए जदोजहद कर रहे थे, हिंदू साथ नहीं दे रहा था, सिख भी साथ नहीं दे रहा था, और यहां देवबंद के उलमा जब जिहाद कर रहे थे उनके खिलाफ मुसलमान फतवे लगा रहे थे कि हिंदुस्तान दारुल इस्लाम है, दारुल हर्ब नहीं है, और चूंकि हम जुमे की नमाज पढ़ सकते हैं लिहाजा ईसाइयों और अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करना जायज ही नहीं है। इन तारीखी हकीकतों को झुठलाया नहीं जा सकता। ऐसे में हमारे अकाबर ने अंग्रेज का मुकाबला किया है। वो अंग्रेज तारीखदान लिखता है कि पेशावर के खैबर, उसको कहते हैं पेशावर को, खैबर से लेकर दिल्ली के चांदनी चौक तक सड़क के दोनों किनारे में जितने भी दरख्त थे, हर एक दरख्त के साथ किसी आलिम की लाश लटक रही थी। आप इसको नहीं समझते, ये शेरशाह सूरी रोड कहलाता है। ये पेशावर से शुरू होता है, पिंडी को पहुंचता है, पिंडी से ये लाहौर को आता है, और लाहौर से ये वाघा बॉर्डर जाता है, वाघा बॉर्डर से अमृतसर, जालंधर, दिल्ली और देवबंद के रास्ते जाता है। इस रास्ते में जितने भी दोनों तरफ के
दरख्त आए, उस दरख्त पर एक आलिम दीन देवबंद के आलिम शेखुल हदीस की लाशें लटक रही थी। हमने इस आजादी को मुश्किल से हासिल किया है, आज भी पाकिस्तान के बुनियाद में हमारा खून पड़ा है। अगर हमारा खून पड़ा ना हो तो हमें क्या गरज थी? हमारा खून पड़ा ही हमारा अपना है, हम इसकी सिमत ठीक करना चाहते हैं। वही अंग्रेज तारीखदान लिखता है कि दिल्ली में एक अकूबत खाना था, वहां बहुत बड़ी आग जलाई गई और आग जलाने के बाद 40-40 उलमा को लाया जाता और उनको आग में डाल दिया जाता और जब वो आग के अंदर तड़पते और सड़ते और गलते थे, वहां 40 और की जमात खड़ी होती, उनके सामने उनका मंजर होता, उलमा को ले आते, 40 उलमा एक सब में खड़े हुए, पहले उनके कपड़ों को उतारा जाता, फिर मिट्टी का तेल मला जाता, फिर उठाकर उनको आग के अंदर डाल दिया जाता, एक और जमात को पीछे खड़ा करके उनका मंजरनामा दिखाया जा रहा था। और एक अंग्रेज डालने से पहले ऐलान करता, कह दो अंग्रेज ठीक है, देवबंद के उलमा ठीक नहीं है, ये कह दो ये फतवा गलत है, हम आपको छोड़ देंगे, हम आपको नहीं जलाएंगे, डॉलर देंगे आपको। लेकिन वो कहता कि मैं हैरान होता हूं कि वो अपने सामने तड़पती हुई लाशों को देख रहे थे और वो अपने सामने जलते हुए लोगों को देख रहे थे, लेकिन एक आदमी भी ऐसा नहीं था जो अंग्रेज के सामने अपने गर्दन को झुकाता। अल्लाह के सामने गर्दन झुकाने वाले उलमाए देवबंद वो गैरुल्लाह के सामने गर्दन नहीं झुकाते। ये अंग्रेज ने लिखा है कि 40 लोग खड़े हैं, उनके कपड़ों को उतारा गया है, मिट्टी का तेल लगा लिया है और उसको साबिक लोगों का वो नतीजा भी सामने देख रहे हैं, कह रहे हैं आप कह दो ये जिहाद ठीक नहीं है, अंग्रेज का मुकाबला ठीक नहीं है, आपको छोड़ दिया जाएगा। लेकिन वो डट जाते और वो ऐलान कर दे कि नहीं, उलमा देवबंद का फतवा ठीक है, अंग्रेज के खिलाफ हम जिहाद करेंगे, हम अंग्रेज के खिलाफ सर नहीं झुकाएंगे। और जब भी उनको आग में डाल दिया जाता वो तकबीर का नारा लगाता। वो अंग्रेज तारीखदान कहता है एक अजीब कौम से वास्ता पड़ा है, उस कौम का एक आदमी भी सर नहीं झुकाता, उसको अपनी जान से प्यार नहीं है, अपने बच्चों से प्यार नहीं है, अपनी बीवी से प्यार नहीं है, उसको आग के अंदर जलाया जा रहा है, वो उसको कबूल कर रहा है, ये मेरी कुर्बानी है, इस कुर्बानी के नतीजे के अंदर मुल्क बना है, ये मुल्क सेकुलर का मुल्क नहीं है, ये मुल्क दीन लोग दीनदार लोगों का मुल्क है, ये मुल्क उन लोगों का नहीं जो बेहया है, ये मुल्क हयादार लोगों का है, ये मुल्क बेअदब लोगों का नहीं है, ये अदब वालों का है जिनकी बीवियां और बच्चियां पर्दा नहीं कर दी, ये उनका मुल्क नहीं है, जिनकी बीवियां बच्चियां पर्दा करती है ये उनका मुल्क है, ये मदरसा फ्री मुल्क नहीं है, ये मदरसे वाला मुल्क है, ये मस्जिद से खाली मुल्क नहीं है, ये मस्जिद वाला मुल्क है, ये दाढ़ी वाला मुल्क है, ये दाढ़ी पर पाबंदी वाला मुल्क नहीं है, ये पगड़ी वाला मुल्क है, ये पगड़ी पर पाबंदी वाला मुल्क नहीं है, इंशाअल्लाह मैदान लगेगा, हक और बादल का मार्का कल भी सजा था आज भी सजा है कल भी सजेगा, मैदान लगेगा, एक तरफ अमरीका के गुलाम होंगे एक तरफ मदीना के गुलाम होंगे, अमरीका का गुलाम मम्मी डैडी वाला है, अमरीका का गुलाम बर्गर फैमिली वाला है, वो आपका मुकाबला नहीं कर सकता। जब मैदान सजेगा हक मालूम हो जाएगा बातिल मालूम हो जाएगा। मैं तो इस तरह जानता हूं, मेरे सामने रोशनी है, इस तरह मुझे यकीन है, इल्मुल यकीन नहीं नहीं हकुल यकीन है कि जब बातिल की लड़ाई होती है हक वालों के साथ, हक के पास वहां बंदूक नहीं होती, हक वालों के पास गोलियां नहीं होती, हक वालों के पास दौलत नहीं होती, हक वालों के पास पुलिस नहीं होती, हक वालों के साथ फौज नहीं होती, हक वालों के साथ वहां अमेरिका नहीं होता, हक वालों के साथ नेटो नहीं होता, हक वालों के साथ अक्वामे मुत्तहिदा नहीं होता, हक वालों के पास जज्बा होता है, एक सीना होता है। मैंने तारीख इंसानियत में देखा, एक मुकाबला हुआ था नमरूद का जनाबी इब्राहिम के साथ, सारी हुकूमतें नमरूद के साथ हुआ करती थी, इब्राहिम के पास नहीं था कुछ भी नहीं था, गोली नहीं थी, इब्राहिम डटा रहा, इब्राहिम जीत गया, नमरूद हार गया,
मैं कोरवा के को भी जानता हूं। फिरौन आया, उसने अपने आप को अना रब्बुकुम अलआला कहलाया। उसके बाद हुकूमत थी, उस वक्त का नेटो था, उस वक्त का अक़्वामी मुत्तहिदा उसके साथ था। और जनाबी मूसा के बाद ये चीजें नहीं थी, एक जज्बा था, एक ईमान था, एक जिहाद का जज्बा था, एक सीना था। आज मेरा बच्चा बच्चा कहता है मूसा अलैहि सलाम जीत गए थे और वो फिरौन हार गया था। मैं एक और इस्लामी तारीख का वाक्य बताता हूं, ये कौन है? यजीद है, लोग उसको मुसलमान कहते हैं, बिल्कुल मुसलमान है, लेकिन मुकाबला फातिमतुज़्ज़ोहरा के बेटे के साथ है, अली के लख्ती जिगर के साथ है, नबी अलैहिस्सलाम के नवासे के साथ है। नबी के नवासे के पास ताकत नहीं है, दौलत नहीं है, हुकूमत नहीं है, नेटो नहीं है। उस वक्त का नेटो यजीद के साथ था, उस वक्त का अक़्वामी मुत्तहिदा यजीद के साथ था, उस वक्त की गोलियां यजीद का साथ दे रही। मेरा हुसैन मैदान में निकल गया था, हक और बातिल की लड़ाई हो गई थी। आज का बच्चा बच्चा कहता है हुसैन जीत गया था, यजीद हार गया था। अगर ये तीनों वाकयात सच्चे हैं, मैं मजमे से गुजारिश करता हूं, मेरी आवाज में आवाज मिलाकर कह दीजिए, अगर कल का इब्राहिम जीत गया था तो आज का इब्राहिम भी जीतेगा, अगर कल का मूसा जीत गया था तो आज का मूसा भी जीतेगा, अगर कल का हुसैन जीत गया था आज का हुसैन भी जीत के दिखाएगा, अगर कल का और कल का नमरूद हार गया था आज का नमरूद भी हारेगा, कल का फिरौन हार गया था आज का फिरौन भी हारेगा, कल का यजीद अगर हार गया था ऊंचा बोलिए आज का यजीद भी हारेगा इंशाल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, ताजदार खत्म नबूवत, शान सहाबा, जिंदा है जमीयत, जिंदा है जमीयत। फजलुर रहमान की शक्ल में, मुफ्ती किफायतुल्लाह की शक्ल में, जिंदा है जमीयत, जिंदा है जमीयत। नारे तकबीर, सतेज कार रहा है अजल से ता इमरोज, चराग मुस्तफा भी से शरार अबू लहाबी। हक और बादल की लड़ाई ये आज से शुरू नहीं, ये रोज अव्वल से शुरू है। हमने तय कर दिया है कि हमने हक का साथ देना है, हमने बादल का साथ नहीं देना। क्या हुआ ये मार देंगे, उससे और बड़ी बड़ी क्या सजा है? आपके फेरिस्त में बड़ी सजा मार देना है। इस मार के लिए हम कल भी तैयार थे, इस मार के लिए हम आज भी तैयार हैं, इस मार के लिए आइंदा भी तैयार होंगे। लोग तारीख लिखेंगे कि माओ ने ऐसे बच्चों को जाना था जिन्होंने मार मर जाने को कबूल कर दिया, लेकिन उन्होंने अपने गर्दन को नहीं झुकाया। मैं गर्दन को क्यों नहीं झुकाता? मेरे गर्दन का मामला क्या है, मेरा प्रॉब्लम क्या है? मैं इसलिए नहीं झुकाता कि मेरी निस्बत उलमाए देवबंद से है, मेरी किस्मत उलमाए देवबंद से है। मैं उलमाए देवबंद का खोशनशीन हूं, मैं उलमाए देवबंद का शागिर्द रशीद हूं, मैं उलमाए देवबंद से अपनी निस्बत को फखर से बताया करता हूं। अगर मेरा बाप उसने गर्दन झुकाई होती आज मैं भी गर्दन झुका लेता, अगर मेरे दादा ने गर्दन झुकाई होती आज मैं भी झुका लेता। देवबंद की तारीख में गर्दन का झुकाना नहीं है, गर्दन का कटवाना है। इसीलिए अगर कोई आदमी मुझे झुकाना चाहता है, मैं नहीं झुकूंगा। मेरी तारीख दीजिए, मेरी तारीख देख लीजिए। शामली का मैदान वो हमने सजाया है, बंगाल का जिहाद वो हमने करवाया था। मेरी तारीख का अंदाजा दीजिए, आज अगर कोई मुझे नहीं जानता, मेरा तारुफ मेरा माजी है। पानीपत की लड़ाई वो हमारी वजह से हुई थी, मैसूर की लड़ाई हमारी वजह से हुई थी। हमारे बाप दादा को नहीं पहचानते, शहादाए बालाकोट को देखो, दिल्ली के शहजादे आज बालाकोट की पहाड़ियों में मदफून है, हमें कोई नहीं जानता। सैयद अहमद शहीद को देख लिया जाए, शाह इस्माइल शहीद को देख लिया जाए, हमें कोई नहीं जानता। रेशमी रूमाल की तहरीक को देख लिया जाए, हमें कोई नहीं जानता। माल्टा को देख लिया जाए, रंगून को देख लिया जाए, हमें कोई नहीं जानता। वहां पर यागिस्तान की तहरीक को देख लिया जाए, हमारी तारीख
खूनम खून है, हमारी तारीख रंगीन है, हमारी तारीख जिहाद वाली है, इसलिए कि हमारा नबी हमारा रूहानी बाप है, हम उसके बेटे हैं। मेरा नबी बहादुर था, बेटा भी बहादुर होगा। मेरा नबी गैरतमंद था, बेटा भी गैरतमंद होगा। मेरा नबी निडर था, बेटा भी निडर होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि बाप शेर दिल हो, बेटा बुजदिल हो। ऐसा नहीं हो सकता बाप सखी हो, बेटा कंजूस हो। ऐसा नहीं हो सकता बाप बहादुर हो, बेटा डरने वाला हो। मुझे लोगों ने कहा आप सर झुकाओ, पाकिस्तान के माहौल में इसकी बड़ी पार्टी पीपल्स पार्टी है, उसने अमेरिका के सामने सर को झुका लिया। ईवाने सदर में बैठ गई, ईवाने वजीर आजम में बैठ गई, मुस्लिम लीग ने सर को झुका लिया, ओहदे हासिल कर दिए, सदारत हासिल कर दी। यहां आप भी सर झुकाओ, आपको भी ओहदा मिल जाएगा। इमरान ने भी अपने आप को झुकाने के लिए तैयार कर दिया, आप भी झुकाओ। मैं भी इंसान हूं, सदर मैं भी बनना चाहता हूं, वजीर आजम मैं भी बनना चाहता हूं, एमपीए बनना चाहता हूं, एमएनए बनना चाहता हूं। और मैं चाहता था कि अगर अंधेरे में एक कोने के अंदर मुझे झुका दिया जाए, मुझे सदर बना दिया जाए, ये सौदा सस्ता है। लेकिन मैं क्या करता, मैंने अपनी तारीख को भी देखा, बरेली की तारीख को भी देखा, मैंने अपनी तारीख को भी देखा, गैर मुकल्लद की तारीख को भी देखा, मैंने अपनी तारीख को भी देखा, शिया की तारीख को भी देखा। मेरी तारीख बिल्कुल निराली थी, मेरे तारीख में मेरा एक आदमी भी झुका नहीं था। मेरी तारीख में जेल है, मेरी तारीख में रेल है, मेरी तारीख में जख्म है, मेरी तारीख में बच्चों की आवाजें हैं, मेरी तारीख में एक औरत का सुहाग लुटा हुआ है, मेरी तारीख के अंदर यतीम बच्चों को कीमा बनाया जा रहा है, मेरी तारीख के अंदर वो बादल के सामने टकराना है, झुकाना नहीं। मुझे कहा गया आप सर झुकाओ, मैं सर झुकाने के लिए तैयार होता, लेकिन मैंने अचानक देखा यूसुफ अलैहि सलाम को जलेखा के सामने नहीं झुकाता। जलेखा ने कह दिया झुक जाओ, कुरान मजीद कहता है लौला अर्रा बुरहान रब्बी, बुरहान आ गया। ये बुरहान क्या था, ये जनाबे याकूब अलैहि सलाम की तस्वीर आ गई थी, इब्राहिम अलैहि सलाम की तस्वीर थी, इसहाक अलैहि सलाम की तस्वीर थी, याकूब अलैहि सलाम की तस्वीर थी। यूसुफ अलैहि सलाम ने पूछा ये लोग क्या कह रहे हैं, मेरे बाप क्या कह रहा, मेरा दादा क्या कह रहा। जवाब दिया आपका आपकी निस्बत वो नबूवत के खानदान से है, झुकना नहीं है। अगर झुक जाओगे खानदान नबूवत को शर्मा दोगे, रुस्वा दोगे। मैं भी झुकना चाहता था, अचानक तस्वीर आ गई, मैंने पूछा ये तस्वीर किसकी है। जवाब दिया इमदादुल्ला महाजरी मक्की की है। एक और तस्वीर आ गई, मैंने पूछा ये किसकी है, कासिम नानोत्वी की है। एक और तस्वीर आ गई, मैंने पूछा ये तस्वीर किसकी है। जवाब दिया शेखुल हिंद की है। एक और तस्वीर आई, मुझसे पूछा गया ये तस्वीर किसकी है। जब मैंने पूछा बता दिया मदनी की तस्वीर है, दरखास्ती की तस्वीर है, अहमद अली लाहौरी की तस्वीर है, मुफ्ती महमूद की तस्वीर है, गुलाम गौस हजारवी की तस्वीर है, अकोड़ा खटक के अब्दुल हक की तस्वीर है। क्या कहना चाहते हैं ये तस्वीर वाले, वो ये कहना चाहते हैं आपका ताल्लुक हमारे साथ है, हम पर भी सख्ती आई थी, हम नहीं चुके थे, आपने नहीं चुकना। जब ये तस्वीरें सामने आती है मैं ऐलान करता हूं कि मैं नहीं झुकूंगा, मैं मिट जाऊंगा, झुकूंगा नहीं। आज जो बन का बेटा अमेरिका के सामने खड़ा है, किसी और के अंदर खड़े होने की कोई सकत नहीं। मैं भी ऐलान करता हूं मेरे गर्दन में लोहा है, मेरे गर्दन में सरिया है, एक सरिया कुरान मजीद का है, एक सरिया सुन्नत नबी का है, एक सरिया उलमाए देवबंद की दरख्शा तारीख का है, जो मुझे झुकने नहीं देती। ये ऐलान करता हूं अजल से रच गई है, अजल से रच गई है सर बुलंदी अपनी फितरत में, हमें तो टूटना आता है झुक जाना नहीं आता। नारा तकबीर सर बुलंद सर बकफफ, नारा तकबीर शान सहाबा
شان صحابہ تاجدار و ختم نبوت علماء دیوبند علماء دیوبند زندہ ہے جمعیت زندہ ہے جمعیت زندہ ہے جمعیت نعرہ تکبیر ازل سے رچ گئی ہے سر بلندی اپنی فطرت میں ہمیں تو ٹوٹنا آتا ہے جھک جانا نہیں آتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے مقام پر 313 صحابہ کو لے کر اللہ تعالی سے مناجات کر رہے ہیں دعا نہیں مناجات علماء جانتے ہیں دعا سے ایک قدم آگے بڑھا جاتا ہے مناجات ہوتی ہے اللہم ان تہلک ہذہ عصابۃ من المؤمنین لا تعبد فی الارض اللہم ان تہلک ہذہ عصابۃ من المؤمنین لا تعبد فی الارض اللہ ان 313 کو ختم کر دے گا پھر آپ کا نام لینے والا تو نہیں رہے گا 360 بت پڑے ہوئے ان کے نام لینے والے ہوں گے حبل کا نام لینے والا ہوگا لات کا نام لینے والا ہوگا عزا کا نام لینے والا ہوگا نصر کا یعوق کا نام لینے والا ہوگا منات کا نام لینے والا ہوگا آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا اللہ 313 کو بچا دے یہ توحیدی خالص کی بات کرنے والے لوگ ہیں اللہ 313 کو ختم نہ فرما اس کو بچا دے یہ اگر بچیں گے تو آپ کا نام لینے والا ہوگا یہ نہیں بچیں گے تو آپ کا نام لینے والا نہیں ہوگا دنیا نے شرک کے سامنے سر کو جھکا دیا ہے آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا آج علماء کرام کی موجودگی میں سٹیج پر بیٹھے ہوئے زعماء کی موجودگی میں میں نبی علیہ السلام کے ان جملوں کو دہرا رہا ہوں سنت پہ عمل کر رہا ہوں پاکستان کا ماحول بتا رہا ہوں جہاں دہشت گردی کے نام پر جنگ ہے وہ اسلام کے خلاف جنگ ہے جہاں مدرسوں کو نشانہ بنایا گیا 4000 مسجد مدرسے اب بھی گرے ہوئے ہیں 400,000 کی تعداد میں قرآن مجید شہید ہے 50,000 میرے دیوبندیوں کو مارا گیا ہے کہہ رہے ہیں اور مارو مارو اور مارو ہم رائے وفا کے مسافر ہیں اور مارو ہم نے اللہ کی محبت میں خون دیا ہے ہم نے اللہ کی محبت میں خون دیا ہے ہم نے نبی علیہ السلام کی محبت میں مار کھائی ہے اور مارو کتنا مارو گے ہم تو بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرید ہیں مارنے والا عتبہ تھا مارنے والا شیبہ تھا مارنے والا امیہ ابن خلف تھا مکہ کے نوجوان بھی حصہ لیا کرتے تھے مارتے مارتے تھک گئے مار کھانے والا نہیں تھکا ہائے بلال تیری محبت اللہ تعالیٰ سے ہائے بلال تیری محبت نبی علیہ السلام سے کون اندازہ کر سکتا ہے آج امریکہ مجھے مار رہا ڈرون حملوں کے ذریعے مار رہا آج پاکستان کی فوج ہمیں مار رہی جیٹ طیاروں کے ذریعے مار رہی آج دشمن بھی مار رہا راجہ بازار تعلیم قرآن کے اندر نہ وہاں ڈرون تھا نہ وہاں جیٹ طیارہ تھا کن لوگوں نے ہم کو ذبح کیا جمعے کے دن میرے بچوں کو ذبح کیا میرے لال مسجد کے اندر میرے ساتھ کیا ہوا 50,000 کا یہ تحفہ شہادت کا دے رہا اور جب میرا عطا اللہ شاہ بخاری میدان میں آ گیا تھا نبی علیہ السلام کی عزت کے لیے جواب میں گولی چلی تھی ایک دن کے اندر 10,500 لوگ مارے گئے صبح 10 بجے گولی چلی تھی رات کے 12 بجے تک گولی چلتی رہی ہے مجھے مارا گیا ہے میرا گناہ کیا ہے بتا دیا جائے گناہ کیا ہے میں وہ گناہ نہیں کرنا چاہتا میں اس گناہ سے باز رہنا چاہتا ہوں اور ہاں میں قرآن مجید سے پوچھتا ہوں میرا کیا گناہ ہے قرآن مجید جواب دیتا ہے وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودِ قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ خندقوں والے مارے گئے النار آگ میں ڈال دیا گیا ذات الوقود چھولوں والی آگ تھی
इधहुम अलैया कुऊद, कुछ लोग वहां तमाशा कर रहे थे, हम अलामा यफालून बिलमुमीन शूद, तड़पती लाशों से मजा ले रहे थे, लोगों के खून का ठटा कर रहे थे, कहीं आज ये माहौल दोबारा तो पैदा नहीं हुआ। वहुम अलामा यफालून बिलमुमीन शूद वमा नकमू मिनहुम, कुरान मजीद मासूमियत से पूछता है उनका गुनाह क्या है, वमा नकमू मिनहुम उनका गुनाह क्या है, वमा नकमू मिनहुम क्या जुर्म कर दिया है, वमा नकमू मिनहुम उनकी एफआईआर किस तरह काटी गई है, वमा नकमू मिनहुम कौन सा दफा लगा दिया है, क्या गुनाह कर दिया, हाँ ये गुनाह कर दिया, एक आदमी ने कहा मुझे अल्लाह मानो, मुझे बादशाह मानो, मुझे खुदा मानो, कुछ लोगों ने कह दिया हम आपको खुदा नहीं मानते, हम अल्लाह को खुदा मानते हैं। वहां बहुत सारी आग जलाई गई, खंदकों के अंदर आग थी, उसके दगते हुए शोले थे, बड़ी तेज आग थी। एक आदमी को आग के पास लाया जाता, उससे पूछा जाता आप बादशाह को खुदा मानते हो या अल्लाह को खुदा मानते हो, अगर वो बादशाह का नाम लेता वो छोड़ दिया जाता, अगर वो अल्लाह का नाम लेता उसको आग में डाल दिया जाता। इस तरह लोग आते गए, औरतों को डालते गए, मर्दों को डालते गए, लोग आते गए, आग की वो आग के अंदर डलते गए। एक औरत आई, उसका छोटा बच्चा था, उसका ख्याल ये था कि बादशाह तो मेरा अल्लाह नहीं है, बादशाह मेरा खुदा नहीं है, ये झूठा है, सच्चा खुदा अल्लाह ताला है। लेकिन उसका दिल में ख्याल आया कि ये जो मेरा छोटा बच्चा है अभी दूध पी रहा है, अभी इसकी हड्डी नहीं बनी, ये मेरा बच्चा बहुत छोटा है, मुझे इससे मोहब्बत है। दिल में ख्याल आया अगर बच्चे को बचाने के लिए मैं तावील कर दूं, बच्चे को बचाने के लिए मैं बादशाह को खुदा मान लूं, बच्चा तो बच जाएगा, मेरा दिल तो मुतमईन है, मेरे दिल में ईमान मौजूद है कि बादशाह खुदा नहीं है, खुदा तो अल्लाह है। बच्चे को बचाने के लिए ये हिकमत अमली इख्तियार कर दूं तो क्या होगा? अचानक क्या हुआ? कुदरत ने अपना मुजाहरा दिखाया, न बोल सकने वाला बच्चा बोलने लग गया। क्या कहने लगा? या अमता हो इसबिरी फइन्नकि अलल हक्के, या अमता हो इसबिरी फइन्नकि अलल हक्के, सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। ओ अम्मी जान इसबिरी साबित कदम रही हो, मेरी जिंदगी बचाने की फिक्र मत कीजिए, आग में छलांग लगाइयो, ये आग है आपको नजर आती है, ये अल्लाह की रजा है और ये जन्नत है, ये जन्नत की खुशबू है। ये बात कहते हुए जब बच्चे ने बात की, माँ ने छलांग लगाई, माँ भी आग के अंदर जलकर राख हो गई, बच्चा भी जलकर राख हो गया, लेकिन अमर हो गए, लेकिन अमर हो गए। आज कुरान में उनका जिक्र मौजूद है, आप भी पढ़ते हो, मैं भी पढ़ता हूँ। आज कुरान मजीद की उस सुन्नत के मुताबिक मैं पूछता हूँ, वमा नकमू मिनहुम, हमारा क्या गुनाह था कि हमें 53 के अंदर 10,500 की तादाद में मारा गया? वमा नकमू मिनहुम, हमारा क्या गुनाह था कि हमें लाल मस्जिद के अंदर बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया? वमा नकमू मिनहुम, हमारा गुनाह क्या था कि राजा बाजार तालीम कुरान में मेरे बच्चों को जबा किया गया? वमा नकमू मिनहुम, मेरा गुनाह क्या था कि ड्रोन के जरिए मुझे मारा गया? वमा नकमू मिनहुम, मेरा गुनाह क्या था कि जेट तैयारों के जरिए मारा गया, 50,000 की तादाद के अंदर मारा गया? हमारा गुनाह क्या था? इल्ला यूमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद अल्लज़ी लहु मुल्कु समावाति वल अर्ज़ वल्ला अला कुल्ली शैइन शहीद। मैं अपने मिजाज के मुताबिक तर्जुमा करता हूँ, रकीबों ने रिपोर्ट लिखवाई जा जा के थाने में, रकीबों ने रिपोर्ट लिखवाई जा जा के थाने में कि अकबर नाम लेता है खुदा का। इस जमाने में अगर खुदा का नाम लेना गुनाह है, नबी अलैहि सलाम का नाम लेना दहशत करती है, सहाबा की अजमत की बात करना दहशत करती है, कुरान मजीद की हिफाजत की बात करना दहशत करती है, नामूस रिसालत अगर इसका नाम आपने दहशत कर दी रख दिया है, मैं भी ऐलान करता हूँ, मजबा भी ऐलान करता है कि अल्लाह का नाम लेना अगर दहशत कर दिए तो फिर हम दुनिया के एक नंबर के दहशत कर दें इंशाअल्लाह।
पाकिस्तान के माहौल में अगर जमीयत उलमा इस्लाम ना होती, उलमा देवबंद के बेटे ना होते, तो अमेरिका के सामने डट जाने की रस्म तो खत्म हो गई थी। आज मदरसे का नाम लेने वाला कोई नहीं होता। हम डट गए, हमने बहुत ज्यादा खून दे दिया, मेरे खून से जरे सुदला शर्मिंदा है, और फिर भी ऐलान करता हूं मजीद खून चाहिए तो इंशाल्लाह देते रहेंगे। इंशाल्लाह ऊंचा बोलिए, ऊंचा इंशाल्लाह, और ऊंचा बोलिए इंशाल्लाह, हाथ लहराकर बोलिए इंशाल्लाह। आपके अंदर एजेंसियों के लोग बैठे होते हैं, वफीकुम समाउन लहुम, और जब आप आहिस्ता बोलते हो वो रिपोर्ट कर दें कि लोग तैयार नहीं थे खून देने के लिए। ऊंचा बोलो, हाथ लहराकर इंशाल्लाह, दोनों हाथ ले रहा हो, दोनों हाथ, अभी हाथ नीचे नहीं करो। मैं मीडिया वालों को भी दिखाना चाहता हूं कि ये लोग नबी अलैहिस्सलाम के नाम पर अपनी जान कुर्बान करना चाहते हैं। इंशाल्लाह इंतहाई काबिल एतराब सामी, हमें आज तक अपने गुनाह का पता नहीं चला। मैं आखिर में एक बात करना चाहता हूं, मैं आखिर में एक बात करना चाहता हूं। उलमाए देवबंद का एक मदरसा था बाजावड़ में, जगह का नाम है डमाडोला, और वो हिफ्ज का मदरसा था, तीन क्लासें लगती थी, 78 बच्चे थे। मैं नहीं कहता, बीबीसी वाला कहता है कि एक ही बच्चा बड़ा था, उसकी उम्र 13 साल थी, बाकी बच्चों की उम्रों का आप अंदाजा लगाओ, 12 साल, 11 साल, 10 साल, 9 साल, 8 साल, सालिमो 8 साल बच्चे को मार दिया, ये तो थप्पड़ खाने का भी हक नहीं रखता। और आपने जेट तैयारों से, बम्बारमेंट से उसको कत्ल कर दिया, कीमा कर दिया। रात को उन्होंने सबक की पारा भी याद किया है, मंजिल भी याद किए, सबक भी याद किया है। उनका यह ख्याल था कि सुबह उठेंगे, उस्ताद को सबक सुनाएंगे, न उस्ताद मौजूद था न शागिर्द मौजूद था। फजर की आजान से पहले वहां तोतली जबानों के अंदर कुरान मजीद की आवाज आया करती थी, और जिस दिन जालिमों ने कार्रवाई की, रात को बम्बार किया, 78 बच्चों में एक बच्चा भी जिंदा नहीं रहा। लोग देखने के लिए आए, आज आवाज क्यों नहीं आ रही, आज आवाज क्यों नहीं आ रही। जाकर देखा तो वहां कोई बच्चा सालिम सुकूत नहीं था, एक बच्चा भी ऐसा नहीं था जिसको चारपाई पे डाल दिया जाता। मशवरा हुआ कि इन बच्चों का गोश्त जमा करो, अलग अलग तो जमा नहीं कर सकते, एक इज्तिमाई कब्र बना देंगे, एक इज्तिमाई जनाजा हो जाएगा। और जब गोश्त को जमा किया, यूं लग रहा था कि बड़े शहर में कसाब की दुकान सजाई गई है, दर्द सर में फर्क नहीं था, सर अलग पड़ा हुआ था और से निकला हुआ भेजा और दिमाग मगज अलग पड़ा हुआ था, पेट कहीं अलग था, आंतें अलग पड़ी हुई थी, एक बच्चे की शनाख्त नहीं हो सकती थी। टामी वाले वालों, में तो उन माओं को रोता हूं जिन्होंने जुमेरात के दिन बच्चों का इस्तकबाल किया होगा, उनके लिए कपड़े धोए होंगे कि जुमे के दिन बच्चे को भेजना है, और उन्होंने बच्चों को फिर भेजा भी होगा, उससे पहले उनको गुसल दिया होगा, नहलाया होगा, नए कपड़े पहनाए होंगे, सर में तेल लगाया होगा बालों में, और कजला भी कराया होगा, सुरमा भी लगाया होगा, फिर मां ने चूम के भेजा होगा कि जाओ बेटा कलमे के नाम पर मुल्क बनाए, कुरान मजीद याद करके आ जाओ। मुझे आपको हंसाने के लिए मेरे पास कोई लतीफा नहीं है, मेरे पास ये दर्द व गम है, करबो आलम है। उन माओं की झोलियां इंतजार कर रही, बच्चे वापस नहीं आए। मैं उन बच्चों में एक बच्चे को जानता हूं, उसका नाम नासुर था, वो स्कूल पढ़ता था, रमजान की तरावी में किसी आलिम का बयान सुनकर वालिद ने स्कूल से उठाकर मदरसे में डाल दिया,
اور اس نے قرآن مجید یاد کر لیا. کوئی آدمی مجمع میں کھڑا ہو کر مجھ سے پوچھے کتنے پارے یاد کیے؟ 29. ایک پارہ باقی رہ گیا. اس پارے کو وہ رکھ رہا تھا، یاد نہیں کر رہا تھا اس کو. میں پہلے 29 پارے کو پکاؤں گا، پھر میں 30 پارہ شروع کروں گا. پھر موقع آئے، وہ 29 پارے پک گئے، 30 کو شروع کر دیا. اب وہ بھی مکمل ہو گیا، ایک سبق باقی رہ گیا. بیٹا ناصر، یہ سبق کب پڑھو گے؟ نہیں ابو، میں نے بہت بڑی تقریب کرنی ہے قرآن مجید کے ختم پر. میرے سارے اساتذہ کے لیے آپ نے جوڑے لانے ہیں، کپڑے. میرے تمام بھائیوں کے لیے آپ نے مٹھائی لانی ہے، پورے مدرسے کو کھانا کھلانا ہے. عجیب اتفاق ہے، جس دن اس کی لاش کو قیمہ بنایا گیا، یہی دن اس کے ختم قرآن کی تقریب کا تھا. واقعہ جب پھیلا، قریب گاؤں میں اس کا والد تھا، والد آیا، اس کو اپنی بیوی نے بھیجا کہ جاؤ میرے بچے کی لاش اٹھا کے لے آؤ، مر گیا ہوگا. اور جب وہ چلا گیا تو پھر بلایا کہ ظالموں نے میرے بچے کو اس قابل تو نہیں چھوڑا ہوگا کہ چارپائی پہ ڈال دیا جائے، شاہ پر میں اس کا گوشت لے آؤ. وہ والد آیا، ٹیلے پہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا لوگوں میں اس پہ ناراض تو نہیں ہوں کہ میں شہید کا باپ ہو گیا ہوں، میں اس میں بھی خفا نہیں ہوں کہ میں نے بچے کو کیوں سکول سے نکالا، مدرسے میں ڈالا. میں ایک بات پر خفا ہوں بہت زیادہ، کہ اس کی والدہ نے مجھے شاہ پر تھیلا دیا ہے، خدا کے لیے میرے بچے کا گوشت الگ کر کے دے دو، میں والدہ کے پاس لے جانا چاہتا ہوں، وہ اس پہ ہاتھ مار کر تسلی کرنا چاہتی ہے. انتہائی قابل احترام سامعین، قفا نبکی من ذکر حبیبی و منزلی، آئیے روئیں. جو اس واقعے پر بھی نہیں رہے گا وہ بڑا بدبخت ہوگا. قفا نبکی من ذکر حبیبی و منزلی بسقط اللوا بین الدخول فحوملی. میں ان بچوں کو بھی روتا ہوں، ان کی ماؤں کو بھی روتا ہوں، اور ان بچوں کے سامنے جو قرآن پڑا ہوا تھا، اس قرآن مجید کو بھی اس کے پرخچے اڑائے، میں اس کو بھی روتا ہوں. کاش ایسا ہوتا کہ بچے مر چکے ہوتے اور قرآن باقی بچ چکا ہوتا، میں سمجھا مسلمانوں نے مارا ہے. وہاں تو قرآن کو بھی زخمی کر دیا، قرآن کو بھی شہید کر دیا، بچوں کو بھی شہید کر دیا. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. رسول کہیں گے ربا میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. نہ جناب رسول، اب حالات بہت تبدیل ہو گئے. امریکہ کی غلامی میں آپ کا نام لینے والوں نے قرآن مجید کو گٹر میں ڈالا ہے، قرآن مجید کو ملبے کے نیچے لائے ہیں. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 400,000 کی تعداد میں قرآن کے نسخوں کو شہید کر دیا ہے، زخمی کر دیا ہے. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. آج کا قرآن رو رہا، آج کا قرآن فریاد کر رہا، مجھے بچاؤ خدا کے لیے. کون بچائے گا؟ سکھ تو نہیں آئے گا، یہودی عیسائی نہیں آئے گا، ہندو. آپ نے اٹھنا ہوگا، قرآن کو بچانا ہوگا. آج کی قرآن یہ فریاد کر رہا ہے، آج کا قرآن. ہاتھ میری تباہی میں انہی کا تھا جن کو اپنا سمجھتا رہا آج تک، غیر تو غیر ہے، غیر سے کیا گلا، میرا غیروں کی جانب اشارہ نہیں. او میرے ہم نشین چل کہیں اور چل، اس چمن میں ہمارا گزارا نہیں. بات پھولوں کی ہوتی تو سہ لیتے ہم، اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں. جب بھی آلے چمن کو ضرورت پڑی، خون ہم نے دیا، گردنیں بھی کٹی، پھر بھی کہتے ہیں ہم سے یہ آلے چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں. ظالموں اپنی قسمت پہ ناز آنا ہو، ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. ظالموں اپنی قسمت پہ ناز آنا ہو، ظالموں اپنی قسمت پہ ناز آنا ہو. دل کو بہلاؤں کیسے شبی ہجر میں، دل بہلنے کا کوئی سہارا نہیں. رات بھی ڈل گئی، چاند بھی چھپ گیا، آسمان پہ بھی کوئی ستارہ نہیں. ظالموں اپنی قسمت پہ ناز آنا ہو، دور بدلے گا،
ये वक्त की बात है, वो यकीनन सुनेगा दुआएं मेरी। क्या तुम्हारा खुदा है हमारा नहीं? मैंने देखा है जंगल में शेर होते हैं और वो और जंगलों की बात नहीं करता, उलमाए देवबंद की जंगल की बात करता हूं, जमीयत उलमा इस्लाम के जंगल की बात करता हूं, मुफ्ती महमूद के जंगल की बात करता हूं कि इसमें शेर होते थे, इसमें शेर हैं और होते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक एक कतरे का हम बदला लेंगे खून का इंशाअल्लाह अजीज, इंशाअल्लाह बदला लेंगे इंशाअल्लाह। हाथ ले राकर बोलिए बदला लेंगे इंशाअल्लाह। ऐसे हालात के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम बहुत बड़ी नेमत है। तुम्हें मौलाना फजलुर रहमान में कीड़े नजर आते हैं, तुम्हें मौलाना फजलुर रहमान की खूबी नजर नहीं आती, जो सद्य सिकंदरी है खड़ा हुआ है बादल के मुकाबले में, छोटे से वजन के साथ बड़े बड़े काम करता है। खुदा की कसम अगर आज जमीयत उलमा ना होती, उसका इतना संजीदा फहमीदा लीडर ना होता, हमारा हर मदरसा खफसा होता, हर मस्जिद लाल होती। मैं रजो की नजर आजमा लीजिए, घर हो बिजली गिराना गिरा लीजिए। मैं भी निकला हूं घर से यही सोचकर, या तो नजरें नहीं या नजारा नहीं, बोलिए बदला लेंगे या नहीं लेंगे। आहिस्ता बोलता है, बदला लेंगे नहीं लेंगे। भाई ऊंचा बोल, भाई ऊंचा बोल। और हमारा बदला इस तरह नहीं जिस तरह कबाई लोग लेते हैं। कबाइलियों का ये बदला होता है, आपने 10 मारे मैं 15 मारूंगा। नहीं नहीं, हमारा ये बदला नहीं। जितने लोग शहीद हुए इसके बदले में इंशाअल्लाह इस मुल्क में इस्लामी इनकलाब पपा करेंगे, इस्लामी निजाम लाएंगे इंशाअल्लाह। आप इसके लिए तैयार हो? जरा दोनों हाथों को बुलंद करो। हाथ बुलंद हो गए, हाथ बुलंद हो गए, हाथ बुलंद हो गए। आपने तो कुर्बानी देनी है खून की, तो खड़ा होना इतनी मुश्किल बात तो नहीं है। हाथ भी बुलंद करो, खड़े भी हो जाओ, मैं मीडिया को दिखाना चाहता हूं। हाथ नीचे ना हो, हाथ बुलंद ही रहे, हाथ बुलंद रहे, और मीडिया को बताने के लिए हाथ को हिला लें। ये मुनकर नकीर के बेटे, इनको नजर नहीं आता। नारे तकबीर, नारे तकबीर, सरबकफ सर बुलंद, सरबकफ सर बुलंद, जमीयत उलमा इस्लाम, जमीयत उलमा इस्लाम, हजरत मौलाना फजलुर रहमान, मौलाना मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, सर्ब कफ सर बुलंद, नारा तकबीर। ये इस बात का वादा है कि इंशाअल्लाह खत्म नबूवत के लिए हम खून देंगे इंशाअल्लाह। ऊंचा बोलिए इंशाअल्लाह। ये इस बात का वादा है कि नामूसी रिसालत और नामूसी सहाबा के लिए खून देंगे इंशाअल्लाह। ये इस बात का वादा है कि इस्लामी इंकलाब के लिए खून देंगे इंशाअल्लाह। ये इस बात का वादा है कि उलमा का साथ देंगे इंशाअल्लाह। ये इस बात का वादा है कि जमीयत उलमा का साथ देंगे इंशाअल्लाह। ये इस बात का वादा है कि मौलाना फजलुर रहमान के हाथ मजबूत करेंगे इंशाअल्लाह। ऊंचा बोलिए इंशाअल्लाह, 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 बोलते रहिए इंशाअल्लाह, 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 इंशाअल्लाह। अगर आपका यही जज्बा है तो मैं आपको पेश की खुशखबरी देना चाहता हूं, वो ये, बादल से दबने वाले ए आसमां नहीं हम, 100 बार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा, तो हीद की अमानत सीनों में हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। अहले इंतजाम का एक बार फिर शुक्रिया, मौलाना रशीदी साहब का और अहबाब का। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम हजरात तशरीफ